इसके इंजन के साउंड में प्रॉब्लम है। ये है इसका इंजन का साउंड। इसको हम प्रॉब्लम को ठीक करने वाले हैं। इसका हेड खोलना पड़ेगा। निकाल दिए, केम का कवर निकाल दिए। केम निकालने वाले हैं। केम का ही फॉल्ट लग रहा है, अभी निकाल के बताते हैं। और बाकी के सब 50% तक घस गए हैं सब। ये इसका मेन प्रॉब्लम यही था। ठीक है, इसको हम करने वाले चेंज। केम शाफ्ट पूरा असेंबली, ये पूरा राउंड हो चुका है। एक नंबर का एग्जॉस्ट वाल जो है पूरा एक गोल हो गया, पूरा राउंड में हो गया, पूरा कट गया। देखो, ठीक है। ये पुरानी वाली केम है, हम लाए हैं अब नई केम। दिखाते हैं नई केम और पुरानी केम में कितना डिफरेंस हो गया है। तो पैकेट खोलते हैं। ये देखिए, नई केम और ये पुरानी केम। कितना फर्क है, पूरा घस गया है। पुरानी केम पूरी घस गई है। ये वाला हिस्सा देखिए कितना ऊपर है, और इसमें देखिए पूरा राउंड हो चुका है। ठीक है, तो अब इसको हम करने वाले हैं फिट। हाँ, सफाई का सारा काम हो चुका है। इसमें सफाई ही मेन चीज़ है। जितनी बढ़िया सफाई होगी उतना बढ़िया सेटिंग होगा, उतने बढ़िया काम हो पाएगा। देखिए, हमने साफ़ कर लिया पूरा प्रेशर से, हवा के प्रेशर से, डीजल से, जैसे भी बराबर साफ किया। उसके बाद ये सब देखिए, चेम्बर वगैरह खोल दिए। पूरा मेटल आ गया था चेम्बर में, चेम्बर खोलना पड़ा, ऑयल चेम्बर। साफ़ सफाई का काम सब हो चुका है। ये पंप सारा चीज़, टाइपिट कवर सारा चीज़ हो चुका है। इसको फिट करने वाले हैं केम को। ये टिक्की हमने बिठा दी, इसकी नंबर वाइज टिक्की आती है। टिक्की का नंबर हम दिखा नहीं पाए वीडियो में, तो टिक्की लगा दिए हैं। बिठाने वाले हैं केम भी बिठा दिए हैं। इसको हम करते हैं टाइट। ठीक है, फिर दिखाते हैं आपको। एक मिनट, इसका वाल चेक कर लेते हैं, कोई जाम तो नहीं है। गैस डाल के हम सारे वाल चेक कर लेंगे, सारे टैप चेक कर लेते हैं।
कोई जाम तो नहीं है, तो सारा बराबर है। हमने टिक्की नंबर चलो ठीक, देख के ही लगाया था। कहाँ हो डॉक्टर? ये सब ओके है। अब इसकी दिखाते हैं टाइमिंग। AKM का जो पुल्ली है इसमें एक होल होता है और हेड में भी होल होता है, तो सेंटर में लेके इसको लॉक कर देते हैं। AKM की टाइमिंग है और नीचे जो है क्रैंक की टाइमिंग में दिखाते हैं। क्रैंक की टाइमिंग बहुत इजी है, बहुत मुश्किल नहीं है, ठीक है। ये दिखा रहे हैं आपको। मोबाइल थोड़ा दिक्कत में, कंजेस्टेड एरिया है, ठीक है। ऊपर जो होल दिखाई दे रहा है, नीचे एक इसमें गियर में छोटा निशान है, सामने रहेगा बस, कोई वो नहीं। गाड़ी टाइमिंग ओके हो गई है। कलर दबा के सेल्फ में गाड़ी हो गई स्टार्ट। देखते हैं इसका ऑयल बराबर गेम पे चढ़ रहा है कि नहीं चढ़ रहा है, चेक कर रहे हैं। फिर उसके बाद फाइनली इसको हम कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। गाड़ी ओके हो गई है। गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है, गाड़ी स्टार्ट है, ठीक है। गाड़ी एकदम ओके, थैंक यू, धन्यवाद।